सूखे आलू बनाने के लिए हमें चाहिए 500 ग्राम आलू आधे इंच के टुकड़ों में कटे हुए, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक अपने स्वाद के अनुसार, 2-3 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक बड़ा चम्मच हरा धनिया वो भी बारीक कटा हुआ, 3/4 छोटा चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और 2 बड़े चम्मच तेल। आधे लीटर के बर्तन में तेल डालकर 100% पावर पर 1.5 मिनट तक के लिए माइक्रोवेव करें। अब इसमें हींग व जीरा डालकर 100% पावर पर 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव करें। इसमें कटे हुए आलू, नमक व हल्दी डालें और इसे ढककर 100% पावर पर 8 मिनट तक के लिए माइक्रोवेव करें। पकाते समय 2 बार चलाएं। अब इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, आमचूर पाउडर व बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालकर 100% पावर पर 2 मिनट तक के लिए माइक्रोवेव कर लें। इसे अच्छी तरह चलाकर 5 मिनट तक के लिए ढक कर रखें। और फिर अंत में इसे बारीक कटे हुए धनिये से सजाकर गर्मा गर्म परोसें।